भैया जी ये पकड़ो 4 लाख रुपए। लो जी पकड़ 4 लाख में कितने आईफोन आ जाएंगे मेरे सब्सक्राइबर को बता दो। 10 आ जाएंगे ये बताओ। 10 आईफोन। हाँ जी, भैया 4 अगर आप लाख गलत में। जगह घूम रहे हो, आप टॉकीफाई स्टोर पे घूम रहे हो। भैया कितने आएंगे? लोग 15 आएंगे गिनो। क्या? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 भाई 13 दे दिया आपने। अभी इसमें पैसे बचे हैं और दूंगा भैया। ठीक है। और भी दूंगा आपको। ये लो 17 1 18 भैया क्या कर दिया मार्केट में? एक 11 प्रो ठीक है 19 हो गए। और एक और ये लो 20 फोन दूंगा भैया। 20 आईफोन आ गए भाई 4 लाख रुपए में। भैया इतने सस्ते फोन मिलते कहाँ हैं ये बता सिर्फ दो। टॉकीफाई स्टोर पे शालीमार भाई बाग। किसी को होलसेल में भाई फोन चाहिए, रिटेल में फोन चाहिए, सिंगल पीस 100 पीस 10 पीस एक ही जगह से लेने हैं। कहाँ से? टॉकीफाई स्टोर शालीमार बाग।